गरीब के बच्चे तो सरकारी स्कूल में पढ़ते हैं, वो तो एनसीईआरटी पढ़े नहीं। अब एनसीईआरटी उनको फिर से जाकर प्राइवेट कोचिंग में जाकर पढ़ना पड़ता है, थक जाते हैं। और हम सोचते हैं कि हमारा बाल बच्चा की किस्मत खराब है, वही नौकरी नहीं हो रहा है, जबकि व्यवस्था खराब किया गया कि आपके बच्चों को अवसर नहीं मिल रहा है। इस बहुरंगीय शिक्षा व्यवस्था के खिलाफ हम लोगों को खड़ा होने की जरूरत है। अकेले करने से क्या होगा, मेरे अकेले करने से क्या होगा, यही सोच के हम बदलाव नहीं ला पाते हैं। सत्ता बदलती है लेकिन व्यवस्था वही है। आज बिहार में चुनाव होने जा रहा है, सरकारें मुफ्त की सारी चीजें बांट रही है, रोजगार छीन छीन कर राशन बांटा जा रहा है, लोगों को हाथ में कटोरा पकड़ाया जा रहा है, भिखमंगा बनाया जा रहा है। लेकिन बाढ़ से बचने के लिए पूरे बिहार में कोई ऐसी व्यवस्था नहीं है। उधर नेपाल से पानी आए